हेलो नमस्कार, वेलकम टू सुमो बायोलॉजी। देखिए क्वेश्चन है, इस बार के नीट 2021 का क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट रॉन्गली रिप्रेजेंट्स द नेचर ऑफ स्मूथ मसल। स्मूथ मसल का नेचर कौन सा नहीं है? दिस मसल्स हैव नो स्ट्रिएशन, हाँ इसमें नहीं होगा, डार्क बैंड लाइट बैंड नहीं होता, स्मूथ होती हैं। दीज आर इनवॉलेंट्री, ये इनवॉलेंट्री मसल्स हैं, ये बात भी ठीक है। कम्युनिकेशन अमंग द सेल्स इज परफॉर्म बाय intercalated disc. Intercalated disc is the characteristic feature of cardiac muscles. कार्डियक मसल्स में मिलेगा। इसमें क्या है, इंटरकैलेटेड डिस्क कि दो सेल के साइटोप्लाज्म एक दूसरे के कांटेक्ट में होंगे इंटरकैलेटेड डिस्क पे। तो आप अगर एक कार्डियक मसल फाइबर को एक्साइट करेंगे तो दूसरा अपने आप कॉन्ट्रैक्शन दिखाएगा। ये पर्टिकुलर फीचर है किसका? कार्डियक मसल का। तो यही इसका आंसर है। ऑप्शन नंबर सी इज द राइट आंसर, यू शुड गो विद इट। ओके, थैंक यू।